हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेरियन फिश। इसके लिए हमको चाहिए होगा 1 कटोरी मैदा, 1 चुटकी लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा अमचूर, क्रश्ड पुदीना पाउडर, गरम मसाला, 1 कटोरी मटर, 1 कटोरी कसा हुआ गाजर, 1 कटोरी कसा हुआ बीटरूट और 1 कटोरी प्याज, 1 छोटी मिर्च। साथ में हमको चाहिए होगा 1 टेबल स्पून सूजी, 4 से 5 उबले हुए आलू। आइए शुरू करते हैं इसे कैसे बनाना है। मैदे में हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, सूजी और गर्म पानी के साथ इसको गूंद लेंगे। इससे लाइट देख इस तरीके से हमने इसका आटा गूंद लिया है। अब हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। तब तक हम बनाएंगे मसाला। आलू को मैश कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे मटर, हम डालेंगे प्याज, मिर्ची, चुकंदर, गाजर। इनमें से थोड़ा थोड़ा हमने बचा लिया है गार्निशिंग के लिए। अब हम इसे बड़े बाउल में शिफ्ट कर देते हैं। आप देख रहे हैं कितना अच्छा कलर है इसका। इसमें आप अपनी मर्जी अनुसार कोई भी सब्जी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें कॉर्न्स भी, स्वीट कॉर्न्स भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक, मिर्ची, थोड़ा सा गरम मसाला और अमचूर पाउडर। साथ में हम डालेंगे इसमें पुदीना। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिलिंग
तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। इस तरीके से हमने अपनी फिलिंग तैयार कर ली। अब हम अपने आटे को लेंगे। ये देखिए हमारा आटा एकदम सेट हो चुका है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयां निकाल लेंगे। इस तरीके से हमने इसकी लोइयां निकाल ली हैं। अब हम इनको बेलेंगे। ये हमने इसको बेल लिया है। बेलने के बाद एक कटोरी पानी लेंगे और इस तरीके से इसके साइड में लगा देंगे। अब हम नाइफ की सहायता से इसके चीरे लगा देंगे। इस तरीके से आप देखिए हमें चीरे लगाने। अब हमें इसके बीच में मसाला डालना है। मसाला अपनी आवश्यकता अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। इस तरीके से एक फिश का शेप देना है इसको। अब हम इसको पैक करने का काम करेंगे। ये पानी जो हमने लगाया है वो ये जो हम लोग इसको कवर कर रहे हैं उसको चिपकाने का काम करेगा। ये देखिए एक के बाद एक आपको इस तरीके से पैक करना है। इस तरीके से बाकी की बची हुई पट्टियों को हम शेप दे देंगे। हाथ से मछली की तरह शेप देंगे। थोड़ा सा प्रेस करेंगे। इस तरीके से हमारी फिश तैयार हो चुकी है। ये देखिए दिखने में कितनी सुंदर लग रही है। अब हम लेंगे थोड़ी सी काली मिर्च। एक काली मिर्च को इस तरीके से इसके अंदर प्रेस करेंगे ताकि इसकी बन जाए आग। ये देखिए ये देखिए इस तरीके से हमने फिश तैयार कर ली है। अब हम इसको
सूजी लेंगे, आप चाहें तो ब्रेड क्रम्स भी ले सकते हैं। इस तरीके से सूजी से रैप करेंगे। इस तरीके से इसके ऊपर एक बहुत ही अच्छा क्रस्ट आएगा। ये हमारी फ़िश तैयार हो चुकी है। अब इसको ऑयल में फ्राई करेंगे। इसी तरीके से बाकी फ़िश भी हम तैयार कर लेंगे। एक टाइम पे हम एक या दो फिश ही फ्राई करेंगे। 2 से ज़्यादा फिश फ्राई नहीं करेंगे, अदरवाइज ये ढंग से फ्राई नहीं हो पाएंगे। आप चाहें तो इसे 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे बेक भी कर सकते हैं। हम इसे फ्राई कर रहे हैं। ये देखिए, ये हमारी फिश फ्राई होना शुरू हो गई है। इसमें नाइस गोल्डन कलर आना शुरू हो चुका है। ध्यान रखिएगा, पलटिएगा बहुत ध्यान से। अब मैं इसकी पेस्ट खोल सकती हूँ। ये देखिए, हमारे फिश फ्राई हो चुकी है और हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए, कितना प्यारा गोल्डन कलर आया है इसमें। इसी तरह हमने दूसरी भी फिश निकाल ली है। देखिए, बिल्कुल मछली की तरह गोल्डन कलर है। आइए इसकी गार्निशिंग करते हैं। इसे गार्निशिंग के लिए हमने लिया है टमाटो केचप। इस तरीके से टमाटो केचप को हम डालेंगे और इस तरीके से हम लंबी लाइन खींचेंगे।
अब हमने हमारी फिश ली है इस तरीके से, दूसरी फिश को इसके ऊपर रखेंगे। आप चाहें तो इसे काट के भी रख सकते हैं। थोड़ा सा केचप और लेंगे, थोड़ा सा ट्विस्ट ऐड करने के लिए। अब हम लेंगे थोड़ी सी गाजर इस तरीके से, थोड़ा सा बीटरूट, थोड़ा सा धनिया, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला। इसे आप एंजॉय कर सकते हैं केचप के साथ या फिर पुदीने या धनिया की चटनी के साथ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही बेल बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि हमारे द्वारा दिए गए सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। थैंक यू सो मच।